तो देश भर में जहरीले कफ सिरप से मौत को लेकर हड़कंप मच गया। इस बीच बड़ी खबर यह भी आई है कि मध्य प्रदेश सरकार ने बच्चों की मौत के बाद गुजरात की 2 फार्मा कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया क्योंकि उसके सैंपल मानक पर खरे नहीं पाए गए। इसके बाद गुजरात सरकार ने दोनों कंपनियों पर प्रतिबंध लगा दिया है। गुजरात सरकार के स्वास्थ्य मंत्री ऋषिकेश पटेल ने आज तक से खास बातचीत में कहा कि शेप फार्मा और रेडिनॉक्स फार्मा कंपनियों के सिरप के मानक पर सही नहीं मिलने पर कंपनी के ऊपर बैन लगा दिया गया। ये कंपनियां अब किसी भी तरह का प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगी। इसके अलावा फार्मासिस्ट और ड्रगिस्ट एसोसिएशन को जानकारी दे दी गई है कि इस कंपनी की जितनी भी दवाओं का स्टॉक मार्केट में मौजूद है उसे रिकॉल करके कंपनी को वापस भेज दिया जाए। जो कंपनियों के कफ सिरप से वहां पर जो ये बच्चों की डेथ हुई उसमें 2 कंपनियां, एक सेफ फार्मा और एक रेंडेक्स फार्मा, दोनों गुजरात बेस हैं और यहां से वो उसका प्रोडक्शन करके वहां पर सप्लाई की गई थी और इसी दवा की वजह से हुआ ऐसा उनका मानना भी था और वहां पर नॉट स्टैंडर्ड भी हुए और इसकी वजह से हमने ये दोनों दवा कंपनियों को प्रतिबंधित किया है। जितनी भी वो ये कफ सिरप बनाती है या कोई दूसरी भी दवाई बनाती है तो उनको प्रतिबंधित किया है, उसको प्रोडक्शन करने के लिए मना भी कर दिया है। जब वहां पर हमने जांच की तो इस जांच में वहां पर कोई ऐसी दवाई नहीं मिली थी, लेकिन अगर उसने बनाया है और बाजार में उसको वितरित किया है, गुजरात में भी किया है, तो सभी को बोल दिया, कंपनी को भी बोल दिया गया है और केमिस्टों को भी बोला है कि अपने पास ये 2 कंपनियों की जितनी भी दवाई है वो रिकॉल करके वो वापस जमा करवाए।